ये है अफ्रीकी ब्लैकवुड, जिसकी कीमत लाल चंदन की तुलना में कई गुना ज्यादा होता है। इसे खरीदने से पहले अंबानी जैसे बड़े से बड़े अमीर लोग 10 बार जरूर सोचेंगे। ब्लैकवुड पेड़ अन्य पेड़ों की तुलना में धरती पर बेहद कम पाया जाता है। इस पेड़ को पूरी तरह तैयार होने में लगभग 60 साल का समय लगता है, लेकिन केन्या और तंजानिया जैसे देशों में इसके अवैध तस्करी की वजह से समय से पहले इन पेड़ों को काट दिया जाता है, जिस कारण ब्लैकवुड की संख्या गिरती जा रही है। अफ्रीकी ब्लैकवुड का इस्तेमाल शहनाई, बांसुरी, गिटार